भाई दूर जाना है इधर शाम जाएगी बड़ा बड़ा करे बदी में तो कुछ के सामने करे क्या पकड़ना पड़ेगा थोड़ा सा बाद में एक बार रंग करके दिखाएंगे बनने के बाद दीवार के ऊपर इस तरह मोहर छाप के छाप देंगे। हाँ अभी लगा करेंगे ये क्या है दीवार पे रंग करके भी दिखा वीडियो में आएगा तो भी वायरल वीडियो है तो वायरल जाएगा। मैं सोच सकते हैं लग रहा है 1100 11 1100 क्या बच्चे इतना मजा मारी जा रहा था घंटे बाद नहीं तो एडिट हो जाएगी कुछ भी नहीं रोड बनाए अभी लोग